चलो इस जहाज को पानी में फेंक देता हूँ। ओए ये तो डूब गया। उस टकलू मामा को तो सबक सिखाना पड़ेगा। ओए मामा जी ये कैसा जहाज है? ये तो पानी में तैरने से पहले ही डूब गया। अरे ये तो खराब हो गया है। यह देख जहाज पानी में तैरने वाला कैसे चलता है, देखा ना? अरे पहले इसे चला कर दिखाओ। नहीं, उससे पहले इसे कलर दे देता हूँ। चलो लाइक का बटन दबा दो। देखो अब ये कैसे पानी में तैरता है।